गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। सो इज दिस व्हाइट बोर्ड विजिबल टू एवरीवन? यस सर। यस सर। ओके, सो यस्टरडे वी वर सॉल्विंग दिस क्वेश्चन। शो दैट लिमिट एक्स टेंड्स टू सी एक्स स्क्वायर इक्वल टू सी स्क्वायर। So let us try to prove this. So we take any arbitrary epsilon, right? So let epsilon greater than 0 be any real number. What was the definition of limit? Limit x tends to c fx equal to L. What was the definition? So for a function, a real number L is said to be a limit of f at c if For any epsilon, for there exists a delta. Epsilon greater than 0, there exists a delta greater than 0, such that fx minus L mod is less than epsilon. Fx minus L is less than epsilon whenever your x minus c is between 0 and delta. Yes. And x belongs to A if this domain is given. Right now we are not given any domain, so our domain is full set R. So we are not taking this, we are not writing this. But if your domain is given, then you have to write this extra condition, right? Yes, sir. Okay. So let us come back to the proof. So let epsilon greater than 0 be any real number. So what we have to show? So here fx is x square. L is c square and c is c. So we have to show that for there exists delta greater than 0 such that fx minus L is less than epsilon whenever 0 is less than x minus c less than delta. That is to show x square minus c square is less than epsilon whenever 0 is less than x minus c less than delta. So what we will do, we will try to express this in terms of x minus c, right? So we will try to express this in terms of x minus c, and then we will use the value of delta to get this inequality. So let us start. So consider x square minus c square. So what we can write, this as x minus c x plus c, and using triangle inequality we have this. Now we want to make this something constant, right? So we have to get rid of this x. So we will take this extra condition. This is our choice. Okay? So we will take. So let mod x minus c is less than 1. You can take any positive real number in place of this. So you can take any positive real number in place of this. So I'm taking 1 because 1 looks better. Mod x minus mod c is less than equal to mod x minus c, right? And this is less than 1. So this implies mod x is less than 1 plus mod c. Fine? So our mod x is less than 1 plus c. This is star and this one is double star. Kar lo ise. Theek hai?
So using star in double star हमें क्या मिलेगा, x square minus c square is less than ठीक है, सो दिस इज इक्वल टू 1 प्लस राइट, हमने मॉड एक्स को वहां पे जो डबल स्टार में था मॉड एक्स उसको 1 प्लस सी से रिप्लेस कर दिया ठीक है। ये था ना हमारा मॉड एक्स, सो इसको वी आर रिप्लेसिंग इट बाय 1 प्लस मॉड सी ठीक है। क्लियर है सबको, इज दिस पॉइंट क्लियर टू एवरीवन? यस सर, यस सर। ओके सो ये दिस इज आर के, जो हम वी वांटेड टू फाइंड सम के सच दैट दिस इज राइट, वी वांटेड सम के ऑफ दिस टाइप, सो दिस इज आर के, सो व्हाट शुड वी टेक डेल्टा इक्वल टू नाउ, तो लेट डेल्टा बी इक्वल टू एप्सिलॉन बाय के ठीक राइट, एंड दिस वन बिकॉज वी हैव टेकन दिस एक्स्ट्रा कंडीशन, बिकॉज वी हैव टेकन दिस कंडीशन सो वी विल हैव टू पुट दिस, यहाँ पे तुम जो भी नंबर लोगे दैट नंबर हैज टू बी हेयर, सो मिनिमम ऑफ दिस टू, दिस एप्सिलॉन बाय के एंड द नंबर दैट यू हैव टेकन हेयर, ओके फाइन। Yes, sir. देखो डेल्टा इक्वल टू मिनिमम ऑफ एप्सिलॉन बाय 1 प्लस 2c एंड 1 इम्प्लाइज डेल्टा इज लेस देन इक्वल टू एप्सिलॉन बाय 1 प्लस 2c एंड डेल्टा इज लेस देन 1। नाउ इफ आई टेक मॉड एक्स माइनस, इफ आई विल टेक मॉड एक्स माइनस c less than delta, then this will imply my mod x minus c is less than epsilon by 1 plus 2c and my x minus c is less than 1. If my x minus c is less than delta, then that implies my mod x minus c is less than this and less than 1 also. Now, humne star mein kya show kara tha? We have shown that if mod x minus c is less than 1, then it implies x square minus c square is less than 1 प्लस 2c टाइम्स x माइनस c, नाउ x माइनस c इज ऑल्सो लेस देन दिस, सो यहां से क्या आ जाएगा, दिस विल बी लेस देन एप्साइलन राइट, यस सर ठीक है, सो x स्क्वायर माइनस c स्क्वायर इज लेस देन एप्साइलन, सो दिस इज व्हाट वी वांटेड टू प्रूव ठीक है ना, सो फॉर दिस चॉइस ऑफ डेल्टा वी आर एबल टू गेट x square minus c square less than epsilon right, so this delta, this is all rough, you don't need to write this in your examination or in your paper okay, so let us come back to this, so after writing this let delta equal to this you have to write by the choice of above delta it is clear that 0 less than mod x minus c less than delta will imply x square minus c square less than epsilon, hence limit x tends to c x square is equal to c square fine। ये सबको समझ में आ गया ना कैसे करना है, स्टेप्स सारे स्टेप्स क्लियर है? यस सर। ओके चलो लेट अस ट्राई अनदर क्वेश्चन, इस बार तुम पूरा प्रूफ बताओगे मुझे राइट, आई विल जस्ट राइट यू हैव टू टेल मी द प्रूफ, शो दैट लिमिट एक्स टेंड्स टू सी, अच्छा सी की जगह कुछ भी हो सकता है कोई नंबर भी हो सकता है, तो कभी कंफ्यूज मत हो जाना अगर एग्जाम में कोई नंबर आ जाता है इंस्टेड ऑफ सी, अगर इसी की जगह ये क्वेश्चन भी आ सकता था लिमिट एक्स टेंड्स टू टू
x square is equal to 4, then in that case you can replace c by 2 everywhere. ठीक है ना, ठीक है, you will be able to write this proof now. Yes sir. Okay. Yes, sir. So let us go to this proof. Show that limit x tends to c, x cube equal to c cube. So sari statements tumhe batani, I will not write anything unless you speak. Bolo kya likh? Here fx is equal to x cube. Fx is equal to x cube. X cube. L equals to c cube. L equal to c cube and c is our c. Okay. Then, let epsilon greater than 0 be any real number. Be any real number, right? Now, to show for each epsilon, there exists, because we have already chosen the epsilon. To so show that there exists lambda delta. Delta greater than 0 such that yes 0 greater than mod x minus c less than delta should imply whenever x minus l is epsilon. That is, we have to show that this implies x cube minus c cube less than epsilon. So अब क्या करना होगा हमें? What we have to do? Consider mod of x cube minus c cube equals to. Okay, now. So, यहाँ पे कैसे प्रोसीड करेंगे? We have to get, हमें क्या करना है? We have to get something like this. हमें ये फॉर्म लानी है किसी तरह, ठीक है? This we have to find this k. Equal to mod of x minus c. X minus c. Mod. X square. Plus c square plus xc. We are using the formula a cube minus b cube is equal to a minus b a square plus b square plus a b. ठीक है ना? ये point सबको clear है? Yes sir. Okay. Yes, sir. So now ट्राइंगल इनइक्वालिटी लगाएंगे, इसको ऐसे ही रखेंगे. वी विल यूज दिस, सो दिस विल बिकम एक्स स्क्वेयर प्लस सी स्क्वेयर प्लस मॉड एक्स मॉड सी. ठीक है, यूजिंग ट्राइंगल इनइक्वालिटी. सो नाउ आगे बताओ. We have to replace x this minus x. Less than 1, let x minus c less. Okay, so take this to be star and let mod x minus c to be less than 1. X minus c less than 1. So this will imply that mod x minus mod c is less than 1, right? Mod c less than. So this will imply mod x is less than 1 plus. Less than x. Mod x less than 1. So using double star in star, क्या आएगा? Double star को star में use करोगे तो the x minus c mod and 1 plus mod c का whole square. 1 plus c square plus mod c. Mod c plus mod c. Into c. ठीक है, सो इसको सिंपलीफाई करोगे तो क्या आएगा?
1 plus mod c square plus 2 mod c plus c square plus c square plus mod c plus mod c square. So take this equal to k, so which is equal to k mod x minus c, where k is equal to 1 plus 3 mod c square plus 3 mod c, right? So what will be our delta? Let delta equal to minimum of epsilon upon k. Epsilon upon k and comma 1. Then by the choice of above delta, we have 0 less than x minus c less than delta implies x cube minus c cube is less than epsilon. Hence limit x tends to c x cube equal to c cube. ठीक है, सबको क्लियर है प्रूफ? किसी कोई डाउट तो नहीं है? नो सर. ओके, लेट्स गो टू नेक्स्ट क्वेश्चन विच इज दिस. शो दैट limit x tends to c 1 by x is equal to 1 by c, where c is not equal to 0. ठीक है, चलो लेट्स स्टार्ट राइटिंग प्रूफ ऑफ दिस. पहले की तरह तुम ही प्रूफ बताओगे मुझे, ठीक है? आई विल जस्ट राइट हियर. fx equal to 1 by x. fx is our 1 by x. L equal to 1 by C. L equal to 1 by C and C is C here. ठीक है? Let epsilon greater than 0 be any real number. Let epsilon greater than 0 be any real number. Okay, yes. What we have to show? To show there exists delta greater than 0 such that yes 0 greater than mod x minus c less than बोलते हैं बेटा उसे. 0 को बोल रहे हो ना पहले, तो less than बोलेंगे उसे. ओके सर. 0 less than mod x minus c less than delta. Less than delta should imply fx upon x minus, that is now. अब बताओ, आगे बताओ. यस सर. मॉड 1 अपॉन एक्स माइनस 1 अपॉन सी इक्वल टू कंसीडर मॉड 1 बाई एक्स माइनस 1 बाई सी. इसको क्या लिखेंगे अब? मॉड सी माइनस एक्स अपॉन एक्स सी. मॉड सी एक्स एक्स सी माइनस एक्स या एक्स माइनस सी इन मॉड मीन सेम. ठीक है ना, सो एक्स माइनस सी लिखेंगे क्योंकि वी वॉन्ट टू एक्सप्रेस दिस इन दिस फॉर्म. हमें ऐसा के फाइंड करना है ना, मैं लेस देन इक्वल टू के टाइम्स, सो इसलिए एक्स माइनस सी लिख रहा हूँ मैं. ठीक है, सो वी हैव टू फाइंड दिस के. चलो अब आगे बताओ. लेट एक्स मॉड एक्स माइनस सी लेस देन 1. ओके, नेक्स्ट मॉड एक्स लेस देन 1 प्लस मॉड सी. आगे
star. क्या आ जाएगा? लेस देन वन अपॉन सी इंटू वन प्लस मोड सी. दिस इज रॉन्ग सर. अपॉन में आया, ऐसे नहीं होगा. हाँ, दिस इज इन डिनोमिनेटर. अब हम रिप्लेस नहीं कर पाएंगे क्योंकि अब क्या है, अगर डिनोमिनेटर को बड़े नंबर से रिप्लेस करोगे तो नंबर क्या हो जाएगा? छोटा हो जाएगा. सो हमारे पास तो ये इनइक्वालिटी आ जाएगी, राइट? ये आ जाएगी. तो वी विल हैव टू डू समथिंग एल्स. ठीक है ना? ठीक है सर. मोड ऑफ एक्स माइनस सी इज ग्रेटर देन 1 लेंगे सर. नहीं नहीं, ग्रेटर देन 1 से भी नहीं काम बनेगा. लेस, क्योंकि डेल्टा से छोटा लेना है ना, तो डेल्टा इक्वल टू मिनिमम ऑफ चूज करना है हमें, तो वो ग्रेटर देन तो ले ही नहीं सकते यहाँ पे. ठीक है. सो हम क्या करेंगे, वी विल डू, जब भी डिनोमिनेटर में एक्स होगा तो हम थोड़ा डिफरेंटली काम करेंगे, ध्यान रखना इसका. ठीक है. जब भी वी विल हैव एक्स इन डिनोमिनेटर तो वी विल वर्क डिफरेंटली, थोड़ा डिफरेंट, थोड़ा ही डिफरेंट होगा, ज़्यादा नहीं. ठीक है. सो लेट अस री राइट दिस. सो आई कैन राइट दिस एज 1 बाई सी मॉड एक्स माइनस सी. सो आई वॉन्ट दिस टू बी लेस देन सम के एक्स माइनस सी. सो टू गेट दिस इनइक्वालिटी आई विल हैव टू रिड्यूस दिस नंबर बाई अ स्मॉलर नंबर, बिकॉज डिक्रीजिंग द डिनोमिनेटर इंक्रीजेज द नंबर. सो आई विल रिप्लेस दिस बाई समथिंग स्मॉलर and something positive. So I have to find some number a such that mod x is greater than a, and I can replace it by that, and this should be positive. So I want this. So I will, what I will do, I will take the, I will consider cases for this. So let me consider case 1, because it will depend on the value of c. If c is positive, then this a will be different, and if c is negative, then this a will be different. So I will take the case 1 when c is positive. So in this case, let mod x minus c to be less than c by 2. So then if I will open this mod, then this will be minus c by 2 less than x minus c less than minus c by 2 is less than x minus c, and which is less than c by 2. So adding c to both sides, I will get minus c by 2 plus c less than x less than c by 2 plus c. So this will imply that c by 2 is less than x is less than 3 c by 2. So this will be our a. Right, so this is the number, this will be our a equal to c by 2 we will take. So using x greater than c by 2 in star, we get is less than C पॉजिटिव है, तो अब हमें ये मॉड लगाने की जरूरत नहीं है यहाँ पे भी. ठीक है, क्योंकि हमने C को अब इस केस में पॉजिटिव ले रखा है, तो मॉड लगाने की जरूरत नहीं है. सो हमारे पास क्या आ गया, 2 बाई सी स्क्वायर एक्स माइनस सी. तो इस केस में डेल्टा क्या लेंगे, लेट डेल्टा इक्वल टू, बताओ, लेट डेल्टा इक्वल टू मिनिमम ऑफ सी बाय टू एप्सिलॉन बाय के. सो एप्सिलॉन बाय बताओ क्या आएगा,
ठीक है, और यहाँ पे ठीक है ना, सी बाई टू लिया था कंडीशन. सो देन फॉर दिस चॉइस ऑफ डेल्टा क्या हो जाएगा, जीरो लेस देन मॉड एक्स माइनस सी लेस देन डेल्टा विल इम्प्लाई एक्स क्यूब माइनस ओ सॉरी वन बाई एक्स वाला कर रहे हैं, वन बाई एक्स माइनस वन बाई सी इज लेस देन एप्सिलॉन. ठीक है, अब केस टू व्हेन सी इज लेस देन जीरो, इसको कैसे करोगे? सो इन दिस केस चलो अब ये बताओ, ये वाला केस पूरा व्हेन सी इज लेस देन जीरो माइनस सी ग्रेटर देन जीरो है. ठीक है, ओके लेट माइन ये क्या हो गया लेस देन माइनस, अभी मॉड सी बाई टू लिख लेते हैं उसे. ठीक है, मॉड सी इज पॉजिटिव, माइनस सी बाई टू की जगह मॉड सी बाई टू, राइट? या चलो माइनस सी लिख लो, वो जब अभी तो पता ही है, माइनस सी लिख लो. ओके, सो यहाँ से क्या आ जाएगा हमारे पास, लेस देन क्योंकि वहां पे मॉड है बेटा, सो वी वांट टू हैव दिस इन मॉड. हमें कुछ पॉजिटिव डालना होगा, तो क्या डालेंगे बताओ? एक्स इज लेस देन सी बाई टू एंड दिस इज नेगेटिव, दिस थिंग इज नेगेटिव, सो अगर माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, इनइक्वालिटी विल रिवर्स. ठीक है, इफ यू विल मल्टीप्लाई दिस थिंग बाई नेगेटिव देन इनइक्वालिटी विल रिवर्स. दिस पॉइंट इज क्लियर? और नाउ मॉड एक्स इज ग्रेटर देन माइनस माइनस एक्स, ये पता ही है सबको. कैन आई राइट लाइक दिस? बिकॉज वट इज द डेफिनेशन ऑफ मॉड एक्स? मॉड एक्स इज मैक्सिमम ऑफ एक्स एन माइनस एक्स, सो मॉड एक्स इज ऑलवेज ग्रेटर देन एक्स एंड मॉड एक्स इज ग्रेटर देन माइनस एक्स. सो दिस इनइक्वालिटी इज ट्रू, दिस इज ऑलरेडी देयर, सो मॉड एक्स इज ग्रेटर देन माइनस सी बाई टू, सो माइनस सी बाई टू को वहां पे पुट करेंगे हम. ठीक है, देखो हमने क्या करा वहां, हमने ये वाली इनइक्वालिटी उठाई, वी पिक दिस इनइक्वालिटी, वी मल्टीप्लाइड दिस इनइक्वालिटी बाई माइनस साइन, माइनस साइन से मल्टीप्लाई करने पे इनइक्वालिटी रिवर्सेस. ठीक है ना, और फिर हमने ये यूज कर लिया कि मॉड एक्स इज ग्रेटर देन माइनस एक्स, सो दिस विल इम्प्लाई मॉड एक्स इज ग्रेटर देन माइनस सी बाई टू. ओके, सो एक्स इज लेस देन सी बाई टू विल इम्प्लाई माइनस एक्स इज ग्रेटर देन माइनस सी बाई टू, इसको प्रॉपरली लिख लेते हैं हम. ठीक है, सो दैट नाउ x is less than c by 2 implies minus x is less than greater than minus c by 2 and this will imply mod x is greater than minus c by 2 since mod x is greater than equal to minus x. ठीक है, so using this in star we get
1 by x minus 1 by c is less than mod c क्या हो जाएगा माइनस c, और ये माइनस c बाई टू से रिप्लेस करा हमने एंड दिस इज x माइनस c. सो दिस विल बी इक्वल टू 2 बाई c स्क्वेयर x माइनस c. सो अगेन इन दिस केस ऑल्सो सेम डेल्टा विल वर्क. डेल्टा क्या लेंगे हम, लेट डेल्टा इक्वल टू मिनिमम ऑफ एप्सिलॉन सी स्क्वायर बाई टू एंड माइनस सी बाई टू. यहाँ पे माइनस सी बाई टू आएगा. सो फॉर दिस फॉर नेगेटिव, क्योंकि सी नेगेटिव है ना तो माइनस सी पॉजिटिव हो जाएगा. हमें डेल्टा को पॉजिटिव रखना है अभी. स्टार्ट हाँ बस खत्म हो गया हमारा, तभी मैंने जल्दी से खत्म करा दिया. ठीक है ओके सर. ओके सो लेट मी डाउनलोड द अटेंडेंस, फिर उसके बाद यू कैन लीव. ठीक है.